अस्सलामुअलैकुम, मैं सलमान। आप देख रहे हैं टॉप फॉर बर्ड्स। जैसे कि आप सभी दोस्तों को मालूम है, संडे के दिन मैं सारे परिंदों के जाल रेट बताता हूँ। 22 अगस्त संडे का दिन है आज। फटाफट से आपको 1 से 2 मिनट में सारे परिंदों के जाल रेट बता देता हूँ बिना टाइम वेस्ट किए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बजरी पट्टे की अगर हम बात करें, बजरी पट्टा 550 रुपये में ले रहे हैं और बजरी बड़ा 650 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं। साथ साथ हम फिंचिस की बात करें, फिंचिस 900 से 1000 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं और फिशर 1700 रुपये में पट्टे और फिशर बड़ा 2000 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं। इसके अलावा कॉमन लोटिनो रेडाइस की अगर हम बात करें, कॉमन लोटिनो रेडाइस के पट्टे 2200 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं और कॉमन लोटिनो बड़ा ब्रीडर 4000 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं। 200 रुपये ब्रीडर पे जो है और ऊपर चले गए। इसके अलावा कलर लबर्ड्स की अगर हम बात करें, कलर लबर्ड्स के ही पट्टे 2200 रुपये में परचेस कर रहे हैं और कलर लबर्ड्स ब्रीडर पेयर 3800 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं। और अगर हम डव की बात करें, डव बड़ी जो है ब्रीडर डव जो है 1700 रुपये में जाल वाले परचेस कर रहे हैं। और क्रीम कॉकटेल की अगर हम बात करें, क्रीम कॉकटेल 4200 रुपये में क्रीम कॉकटेल के पट्टे जाल वाले ले रहे हैं और क्रीम कॉकटेल बड़ा एडल्ट ब्रीडर पेयर 5300 रुपये में क्रीम कॉकटेल बड़ा परचेस कर रहे हैं। तो ये थे आज के दिन के जाल रेट। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हर संडे इंशाल्लाह थोड़े से टाइम में 1 से 2 मिनट में मैं आपको सारे परिंदों के जाल रेट बताया करूँगा और इस चैनल पर इंशाल्लाह और भी मज़ीद आपको परिंदों से रिलेटेड मालूमाती वीडियोस मिलती रहेंगी। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।